अभी का टॉपिक है अगर सुमंदर अच्छी बात है कर्तव्य है सुमंदर की बात But I said in this scenario,
be always in a connected mood or call by reference a live connection. So now we have got new concept called data set. I have started the class of data set, a three or four class, SQ connection, data adapter and data set. We skip two class, command and what? Data reader. आप जब बोल रहे हो एक्सप्लेन कर दोगे तो तुम रोक नहीं पाएगा, अब तुम एक्सप्लेन करने नहीं आता चाहिए तुम्हारे साथ. नाउ अंकल आई डोंट वांट टू गो फॉर डेटा सेट, थ्री क्लास इज एनफ, कनेक्शन कमांड डेटा रीडर, आई हैव गॉट इंसर्ट अपडेट डिलीट यू कैन कॉपी सर्च शो ऑल बाय सिंगल क्लास डेटा रीडर प्लस एसक्यूएल कमांड. सो आई कैन मेक अ फ्रंट एंड इंसर्ट अपडेट डिलीट सर्च व्हाटएवर. But in this case, my front end is always connected to what? Database. So I can make one more front end. But I will not take a data directly from database table. I will take from the what? Data set table. And fortunately, you will have a class. That's my friend in the OCF. Okay? That's going to be the option here. So the real use of this data set is web service and what WCF. We will start tomorrow at 11 o'clock for giving an implementation of data set RAM in web service, how I can use data set in what? WCF. Now the problem comes if you go for interview, okay, you have done data set where? ASP.NET. No, no, no. I want a man who has done this in what? Web service and WCF. The problem is coming out because anybody knows how I can go for fetching a data by ASPX based code behind. Every developer knows. Every beginner knows. The major power you can use here for achieving entire architecture or distributed architecture. Any client, any website, any language can communicate to what? Web service. And web service developers are using data set for getting a data. It's a one kind of use of there. So don't try to dump go emphasis more on ASP.NET. If you go, they will check you. Okay, fresher. 2004 में 5 में हम लोग ASP.NET से डेटा फेच करते थे डेटा सेट में. द कोर्स ऑफ ASP.NET डेटा सेट इज प्राइमरी मेड फॉर वेब सर्विस. नाउ जावा गई, डीबी गई, सी प्लस प्लस गई, जीएसपी गई, सबनेट गई और ASP.NET गई. ऑल हैव द वेबसाइट और द विंडो एप्लीकेशंस. दे हैव गॉट एंड पॉइंट ऑफ द व्हाट? WCF फॉर वेब सर्विस. So one man is playing a game, one man is providing data to all the clients, is called distributed. Getting? So you have to put emphasis on that part. So wait for tomorrow 11 to 1. If you make one program in web service by using data set and one program in what? WCF by data set, you can get the concepts. Because you have never gone till any batch as a fresher batch for WCF. You have joined in between, somewhere in between. So you won't make a link what I am saying. But if you go for first class, okay, achha, ye kahani hai. Achha, okay. Yahan pe SPS ke CS se call karte the, wahan kya bol web service ke CS se call karte the. Achha, wahan invalid ban jata hai. Okay. Aur data ke school sabse pass hota hai, why? Invalid. It's very, it's not basically advanced course. The way you think, that's too advanced. I'm communicating with my father directly without any mobile. It's a basic. I'm communicating via mobile. It's advanced. But where is the advanced baby? So baby guy wanna go for getting a data of WCF. How they can get via URL? But end point. But baby guy is not making a data set. Java guy is not making a data set. CBS guy is not making a data set. Only one man is making a data set and providing to everyone. It's called distributed. Yeah, heterogeneous. So one program is enough to get data WCF. Yesterday, when a student came to uncle my home at 11 o'clock raat mein aaya. So I'm daily joining. 8 ka bachcha kabhi nalaki daughter pe kaam nahi kar raha. He joined call center. जेसस कॉलेज का बच्चा तो जॉब गरीबी लगी नहीं. आठ वॉज वेरी वर्स्ट टाइम फॉर द आई टी इंडस्ट्रीज.
तो उस लड़के ने 3 साल जॉब कर लिए कॉल सेंटर में। अब देखो चमत्कार, देखो 2 महीना भी कोर्स करा और कल बोलते थोड़ा सिलेक्शन हो गया GSSA डेल में। सो द मैन हु नोज बेटर इंग्लिश, ये फायदा है कॉल सेंटर के बच्चों को, उनको अच्छी इंग्लिश आती है और उनको उन लोगों से डर नहीं होता है, दे टॉक वेरी। तो कॉल सेंटर में आप लगा बुरा काम करना तो मेरा बुरा नहीं, तो उनका एजुकेशन खत्म था उस बच्चे का, 8 का 6 का पास आउट था, 6 से 8 उसने जॉब करके IT इंडस्ट्रीज में, और उसके बाद 8 से अब तक बिना जॉब का था वो, नॉट इन IT, ही वॉज इन कॉल सेंटर डच, ही वॉज इन डच कॉल सेंटर। अब फराकेदार इंग्लिश बोलता है, लोगों को डर नहीं होता है, लोग उससे डरते नहीं है, और उसने फटाफट शुरू कर दिया। तो आई कैन यूज डेटा सेट इन ASP.NET, बट इफ आई यूज डेटा सेट इन WCF, ओ माय गॉड। Why I'm saying to Dipti or Richa, to my wife, give me developers. Why I'm saying like this? Because if I say developers, if I teach developers, they can get, they can understand what is Sandeep Karan, what Mohan Agarwal said as a our system process manager. So don't take you at least the batch populations. I'm saying this several times. With your knowledge, your diction, your body language, you are standing in front of a आप फ्रेशर्स को सक्सेना दे दो यार, आप मत पकड़ो बच्चों को। अगर एजुकेशन में वैल्यू सिस्टम तब आएगी तो बच्चा डिजर्व करेगा, तो फ्रेशर्स विल गो फॉर दैट। तो अब देखो ना, हम ASP.NET में अगर डेटा सेट को यूज करते हैं, अंकल आपके पास भी ASP.NET है तो आप भी अपना क्या यूज करोगे डेटा सेट? इस बच्चे को भी बनाना है वेबसाइट, इसको भी यूज करना है डेटा सेट, क्यों डेटा कहाँ से फेच करना है? डेटा बेस से नहीं, डेटा सेट से। आप वहां से फेस करोगे ऑलवेज क्या करोगे बोलो, कनेक्टेड मोड का लोगे, ओवरहेड कहां बनेगा बोलो, सर्वर पे। तो 3 वेबसाइट बननी है, 3 बार डेटा सेट, ये तो AP का इक्वेशन हो गया, 1 + 2 + 3 + n। एक काम करो, तीनों वेबसाइट डेवलपर को बोलो अपना डेटा सेट यूज ना करें, तीनों को बोलो रुको 5 मिनट, वेब सर्विस को लाओ बीच में, वेब सर्विस किसको अंकल यूज करेगा डेटा सेट को, वो तीनों को पास कर देगा। तो 3 आज है, कल एन भी हो जाएंगे, 36,000 बन गई वेबसाइट, सबको चाहिए डेटा, हु इज द बेस्ट डॉक्टर इन नोएडा, हर आदमी पागल है बना रहा वेबसाइट, बट ये भूल गया आप जो बनाओगे ऐसे लाखों बन चुके हैं मार्केट में। आप जो भी सोचोगे अंकल वो पहले से बना हुआ है, सब कुछ बना हुआ है, इतने दुकान खुल गए वेबसाइट पे, उतने दुकान तो पूरे इंडिया में भी नहीं, हर लोग क्या खोल रहे हैं वर्चुअल शॉप, हर लोग। और सुशील यादव नहीं, आपको मैं जो प्रॉपर्टी डीलर है, उसने कहा सर मैंने साइट लॉन्च करी, जब से नहीं मिला था 2 महीना पहले साइट लॉन्च करी, अब मेरे को साइट से डेली का 3-4 मिल रहा है मेरे को, वो मुझे मकान दिला दो, इंक्वायरी आ रही है 3-4। और कहता सर कुछ नहीं, बंदा रख रखा है कुछ नहीं, बस वो बैठता है, उसको देते हैं महीने का 10,000, वो बैठता है और जो इंक्वायरी आती है उसको हैंडल करता है, मेरा खर्चा क्या है, वर्चुअल शॉपिंग हो रही है। तुम कहो आजकल सर मैं आजकल होटल संभाल रहा हूं, उसने 1 से 2, 2 से 3 होटल खोली गुड़गांव में, अब बच्चे वाले होटल नहीं, लाजवाब रेस्टोरेंट देखोगे तो दंग रह जाओ, दंग रह जाओ, हर होटल 5-6 करोड़ से कम का नहीं होगा। अब वो डेली का 3-4 जो उसके पास आ रहे हैं, मकान दे दो, ये दे दो, वो दे दो, उसके लिए बंदा रहे। तो मैं बोल रहा हूं ना AC की आवश्यकता पड़ी ना फैन की, तो बेटे देखो वर्चुअल शॉपिंग से कितना बेनिफिट हो रहा है आज की डेट में, रेंट दो, ये दो, नौकर रखो, पानी रखो, फ्रिज रखो, AC रखो, कॉस्ट को कट कर देखा कि 1,00,000 रुपया इसी में जा रहा है। क्या दिमाग लगाया यादव ने, क्या दिमाग लगाया, साइट बनवाई विकास चौहान से लड़का से फ्री में बनवाई और उसको लॉन्च कर दिया, इंक्वायरी उसके ऊपर आ रही, तो उसका अपना होटल है वहां पे लगा देता है, पैम्पलेट लगा देता है, कॉन्टैक्ट दस यू आर्डर। तो अगर हम बेटे 50 वेबसाइट बन रही है सबकी अलग अलग, 50 वेबसाइट को एक डॉक्टर का इंफॉर्मेशन चाहिए, दिमाग लगाओ, तो 50 साइट वो डॉक्टर डेटाबेस से क्या करेगा बोलो, कनेक्ट करेगा। तो ये बनाओ कम्युनिटी, कितने सारे डॉक्टर्स के हैं,
सबको मेल करा या पता करा WWW से कि कितने सारे डॉक्टर्स के ऊपर बने हैं। ओ माय गॉड, 50,000 डॉक्टर्स के साइड बने हैं अब तक टोटल। ये भगवान, एक काम करो, बंद करो डेटाबेस कनेक्टिविटी 50,000 तक साइड की, बोलो कॉमन क्या बना दो, वेब सर्विस। अब 50,000 क्या करेंगे, बोलो वेब सर्विस से लें। तो डेटाबेस के पास कितने हिट्स गई, एक गई यार, कथा से मेरा टाइम बच रहा है, हमें कुछ करना ही नहीं है। वो फाइनल करता है, हम मकान जाके मकान कहाँ दिखाना है उसके, मेरे पास नंबर होता है उसको बोल देता। दिस इज अ बिजनेस इन वेबसाइट। तो अंकल दो चीजें हैं, या तो डेटा सेट को यूज करो ASP.NET पे, या तो यूज करो बोलो कहां पे, वेब सर्विस में। और वेब सर्विस किसको यूज करेगा, कौन यूज कौन करेगा, वेबसाइट यूज करेगा। ये सब बातें हो गई, एक प्रोग्राम बना के दिखाओ, दिखा दिया। एडॉप्टर से कैसे फील होता है, वेब सर्विस कैसे यूज कर प्रोग्राम बना के दिखा। अब अगर सोचिएगा इस बात को, जब हमने कनेक्टेड मोड शुरू करा था तो 3 क्लास को लेकर चला था, SQL कनेक्शन, SQL कमांड और डेटा डील। जब हमने स्टार्ट किया कि हमें पढ़ाना है डिसकनेक्टेड, तो हमने 2 क्लास को छिपा दिया आपके सामने। एक आप देखिए SQL कमांड और SQL डेटा रीडर, हमने वहां भी 3 क्लास किए थे और यहां भी 3 क्लास, और देखा जाए तो 5 क्लास है, SQL कनेक्शन, SQL कमांड, डेटा रीडर, एडाप्टर और डेटा सेट। और जब यूज करते हैं तो 3 ही क्लास यूज करते हैं, कनेक्शन कमांड डेटा रीडर एक पेयर हो गया कनेक्टेड का, कनेक्शन एडाप्टर और डेटा सेट सेकेंड पेयर हो गया डिसकनेक्टेड का। हम कल तक कमांड से क्वेरी पास करते थे और एडाप्टर से क्वेरी पास करते थे, हम कल तक रिकॉर्ड फिक्स डेटा रीडर से करते थे, आज किससे फिक्स कर रहे हैं, डेटा सेट से। सुना रहा, तुमने क्वेरी कहां से पास करे थे, तो एडाप्टर से क्वेरी पास करे थे, मैं 5+ के ऊपर बोल रहा हूं। तो एडाप्टर से डेटा मिल गया, हाँ सर, एडाप्टर से मैंने क्वेरी पास करी, फिर फंक्शन लगाया और डेटा सेट में आ गया। ये क्वेश्चन था बीबू अग्रवाल का, 5 का बीटेक जेएसएस कॉलेज का और 13 कंपनी का फेलियर, लगातार 13 कंपनी का फेलियर, नींद की गोली खाके गले आता मेरे क्लास में, और मैं तो पढ़ा तो मैं काला हो गया, उसका इतना मोटा ब्लैक था यहाँ पे सोता नहीं था, उसको लगता था हमको जो नॉलेज है तो बिल्कुल सही है। उस समय गया इंटरव्यू, लास्ट इंटरव्यू में गया तो उससे पूछता है एडाप्टर ने डेटा दिया डेटा सेट को, अरे गधे एडाप्टर डेटा लाया कहां से। आज अंकल अपने बेटे के हाथ में कुछ सामान देखेंगे तो सामान देखे खुश नहीं होंगे, पहले पूछे बेटा तू लाया कहां से। तेरे हाथ में ऑफर लेटर है, क्या पूछते किस कंपनी का है। तो एडाप्टर ने क्वेरी पास करी, तो एडाप्टर से क्वेरी पास करी और कुछ पल के बाद पश्चात डेटा सेट में डेटा आ गया, अरे बच्चा एडाप्टर लाया कहां से। आप गलत क्यों बोल रहे हैं, इंटरव्यू है ना, क्यों गलत बोल रहे हो, एडाप्टर लाया कहां से, डेटाबेस से लाने वाला एक ही बंदा है डेटा लीडर। अरे बेटा डिसकनेक्टेड कब बनी तू, तो पहले क्या थी बोलो, कनेक्टेड थी दो ना, मम्मी तेरे हाथ पकड़ रही है अब तुम छुट्टी जा रही हो, अब जुड़ जाओ ना, फिर हाथ पकड़ दिए, जहां से हम कनेक्टेड थे जिस पॉइंट से हम कनेक्टेड थे अब डिसकनेक्टेड हो गए, अब जो डिसकनेक्टेड हुए हैं बात मम्मी के हाथ चाहिए, बिल्कुल क्या बन गए, कनेक्टेड बन गए। तो हम डेटा रीडर को छोड़े थे ना, अब दोबारा फिर कहाँ आ गए, डेटा रीडर के पास, वहां जब गए थे वहां एडाप्टर मिला था, एडाप्टर को जोड़ दिया किससे, बोलो डेटा रीडर से। हम ये कह रहे हैं कि तुम कनेक्टेड क्यों बोलते हो, तुम आज बेटा डिसकनेक्टेड बने हो ना, कल तुम क्या थे, कनेक्टेड थे यार। अब एडाप्टर से अगर क्वेरी पास कर रहे हो तो एडाप्टर लाएगा कहां से, हम लोग किस पे कंसंट्रेट कर रहे हैं, एडाप्टर को एडाप्टर ने दिया, एडाप्टर ने दिया बट एडाप्टर लाया कहां से,
ڈیٹا لیڈرس. اگر کوشچن سمجھے نہیں کیا پوچھتا ہے کہ آپ انٹرویو میں جا رہے ہیں تو آپ کو ڈیٹا سیٹ تو پوچھے کوئی ویب سروس کا پارٹ نہیں. اڈیپٹر کہاں سے لائے گا بولو؟ ڈیٹا لیڈرس اور اڈیپٹر ڈائریکٹلی. اب لندن نہیں ہوا رائٹ. اب اڈیپٹر بولتا ہے میں تو ڈائریکٹلی نہیں لاؤں گا ڈیٹا لیڈر سے. انکل آپ چیز دیکھو نا, آپ کو زیادہ آئیڈیا ہوگا کہ آپ اسی فیلڈ میں ہو. میں کیسے سمجھاؤں؟ ارے ایک پائپ ہوتی ہے, ایک اور پائپ ہوتی ہے. رام کو سمجھائے گا, میں اس کو سمجھائے گا, تین تین بندے کو سمجھا نہیں پڑتا. ایک پائپ ہوتی ہے, ایک پائپ ہوتی ہے, بیچ میں کیا ہوتا ہے, ایک کیا ہوتا ہے وہ جوائن کرنے والا ساکٹ جو بھی بولتے ہیں. تو بیٹا ادھر والا پارٹ ادھر والا پارٹ کو یہ جوڑ رہا ہے کہ تو ڈیٹا ریڈر کو اور اڈاپٹر کو جوڑنے والا بیچ کا ایک بندہ ہے, اس کو کمانڈ ریڈر اس کو تو نکال لیں گے نا. تو یہ بولنا ڈھکن کے سارا پارٹ پہ کون ہے, اس کو کمانڈ ریڈر جوڑ رہا ہے بیٹا. ڈیٹا کون دے رہا ہے؟ ارے دیکھا نہیں گھر میں نل ہوتے تھے, نل کا یار, نل کا, نل کا سے اوپر پہلے پائپ چلے. سمجھے نہیں اڈیپٹر کہاں سے لائے گا ڈیٹا؟ بولو ڈیٹا لیڈر سے. پر اڈیپٹر اور ڈیٹا لیڈر کو جوڑے گا بولو کون؟ تو کیا بولے گی؟ تھوڑا سا سافٹ پانی سے آئے گا. یہ تو بیٹا جوڑ رہا ہے کیبل یار, یہ دو پوائنٹ کو جوڑ رہا ہے. نہیں ایسا یار, آپ بول تو میں ٹرین میں بیٹھا ہوا ہوں, میرے پاپا وہاں بیٹھے ہیں, جب پاپا سے سامان لے کر آؤں. یہ نہیں کہتے ہیں جو جوائن کر رہا ہے اسے سامان لے کر آ. اب بیٹا دو ٹرین کے باغی کو جو جوڑ رہا ہے وہ ساکٹ ہے جو بھی ہے. اڈیپٹر ڈیٹا کہاں سے لائے گا؟ ڈیٹا ریڈر سے. کس کے دوارا لائے گا؟ اس کو کمانڈ بلڈر کے دوارا. اس سے ڈیٹا ریڈر پوچھتے ہیں اور ڈیٹا سیٹ پوچھتے ہیں. اب دیکھتے ہیں ڈیٹا سیٹ اور ڈیٹا ریڈر کے بیچ میں کہانی کیا ہے. تو ڈیٹا سیٹ کو کون دیا؟ اڈیپٹر دیا. اڈیپٹر کو کون دیا؟ ڈیٹا ریڈر دیا. کس کے دوارا؟ کمانڈ بلڈر کے دوارا. جی انکل, آپ جو اڈیپٹر جو فل کر رہا ہے انکل, اڈیپٹر جو فل کر رہا ہے, اڈیپٹر لایا کہاں سے؟ آپ کو میں نے پڑھایا دو تین کلاس فل, فل کا ون آرگومنٹ پڑھایا, کاپی دیکھو, فل کا دو اور فل کا چار سب پڑھا دیا میں نے. میں برابر دیکھ رہا تھا فل, اڈیپٹر دے رہا ہے ڈیٹا سیٹ کو. آپ ڈیٹا سیٹ سے سرچ کر رہے ہو, جو بھی کر رہے ہو ڈیٹا سیٹ سے کر رہے ہو, پھر آپ نے اڈیپٹر کو دیکھا فل کرتے ہوئے, پر آپ نے یہ کیوں نہیں دیکھا اڈیپٹر لایا کہاں سے؟ یہ تو ہے ہی. ایک اور آپ فنڈا بھول رہے ہیں, جب نے اڈیپٹر سے جو کوئری پاس کری اسے اسٹاپ فرام ٹیبل نے. اب یہ بھول جائیے انسرٹ اور ڈیلیٹ, وہ تو ہے ہی. اللہ جو اچھا بول رہے ہیں, ہم لینے کی بات کر رہے ہیں. ہاں جب ہمارے پاس ہاں ہم نے نہیں کرا, اس نے کرا. ہاں اب یس, جیسے ہم نے جیسے نل کا کھولا ہوتا تھا پانی آنا شروع ہوا اڈیپٹر سے, جیسے ہم نے فل کرنا شروع کیا اڈیپٹر کو ملا کہاں سے؟ ڈیٹا ریڈر سے. بٹ انکل چکر کے آپ کو میں نے کہا تین کلاس یوز کریں, کنیکشن, ڈیٹا اڈیپٹر اور ڈیٹا سیٹ. یہ چوتھا نمونہ کہاں لگا بیچ میں؟ کمانڈ بلڈر. انکل جب اڈیپٹر سے کوئری پاس کرتے ہیں نا, اس وقت اڈیپٹر کس کو کال کرتا ہے؟ بولو بلڈر. اور بلڈر کیا کرتا ہے؟ بولو بلڈر کیا کرتا ہے؟ ڈیٹا لیڈر سے ڈیٹا لاتا ہے. میں لکھتا ہی نہیں, اس لیے بولتا ہے مائیکروسافٹ اوپس بولتا ہے اڈیپٹر انکیپسولیٹ دی فیچر آف ایس کیو ایل کمانڈ بلڈر پلس ڈیٹا لیڈر. ایک تو یہ کیس ہو گیا کہ ڈاکٹر لایا کہاں سے؟ ہم لکھتے ہی نہیں کچھ, مطلب تین کلاس یوز کرتے ہیں, اتنا تو کلاس دے دیا کنیکشن ڈاکٹر آف ڈیٹا سیٹ, یہ مڑ کے دیکھا ہی نہیں. ایک تو یہ ہو گیا, ایک تو انکل یہ ہو گیا کہ دو نلکا کے بیچ میں بیچ کا جوڑنے والا ہے اس سے مانگ رہے ہیں, ادھر والا بندہ دے نہیں سکتا ہے,
बोलता मेरे पास रिकॉर्ड तो मैं दे दूंगा, तू बीच का रास्ता पहले छोड़। अब आई अंकल सेकंड यूज क्या है बिल्डर का, सेकंड यूज आज प्रोग्रामिंग नहीं, आज पूरा कॉन्सेप्ट है सेकंड यूज। तुम्हारी बन गई फ्रंट एंड अंकल बन गई, रिकॉर्ड कहां से फेच किया है, डेटा सेट से, वेरी गुड, शांति मिली, बच्चा सो गया, बाई गॉड क्यों और काम कर सकते हैं। रिडैक्टर से फिल करी, डीएस में डेटा आ गया, आप कॉपी खोल के देखें, हमें डेटा टेबल सर्च करना सिखा दिया, डेटा व्यू से भी सर्च करना सिखा दिया और रिकॉर्ड फिच करना भी सिखा दिया। अब अंकल मेरे फ्रंट एंड पे इंसर्ट का बटन है, अपडेट का बटन है और डिलीट का बटन है, तो मैं अपना रिकॉर्ड भी कहाँ डालूंगा, फिलहाल डेटा सेट में डालूंगा। और वो रास्ता मत भूले, आप डेटा सेट से होते हुए अडैप्टर के पास गए थे, अडैप्टर से होते होते आप बिल्डर के पास गए थे, और बिल्डर से होते होते आप रिटर्नर के पास गए थे। उल्टा बोलिए, कनेक्शन से कमांड, कनेक्शन चली, कमांड चली, डेटा रीडर चली, यहां तक चली, ये दिखता है मुझे, उसके बाद नहीं दिखता। कमांड बिल्डर चली और डेटा अडैप्टर चला और डेटा सेट चला, इंसर्ट अपडेट डिलीट, मेरी नई रिकॉर्ड आ गई डेटा सेट। अडैप्टर बोलता हम डबल सॉकेट रखते हैं, मतलब मोटर बोलता हम पानी उतार भी सकते हैं और पानी चढ़ा भी सकते हैं, यस क्या बोलते हैं उसको, टू वे। एडाप्टर बोलता है मोबाइल टू वे होता है, करेक्ट। तो एडाप्टर बोलता मैं तो डेटा रीडर से ले भी सकता हूं, मैं तो डेटा रीडर से ले भी सकता हूं, और वेट कर, एडाप्टर बोलता मैं डेटा सेट से भी ले सकता हूं। देख लें क्या बोलना चाह रहा हूँ, एडाप्टर बोल रहा है, अंदर समझ गए, एडाप्टर बोल रहा है मैं तो डेटा रीडर से ले ही रहा हूँ, किसको देने के लिए, डेटा सेट को, और अगर डेटा सेट में कोई चेंजेस होगी उन्हें हम तैयार। जी एक्स्ट्रा देख रहे हैं, लड़की का डांट में असर नहीं पड़ा अंकल, अभी डांटता अंकल ने मना कर दिया, क्लास अभी शुरू हुई है, नहीं पूरे वीक में क्लास करने नहीं आई है, ऐसी बहन बन गई 4 साल पहले मुझसे यार, इसे डांटते करने के अच्छा पढ़ती रही, उसके सिलेक्शन सिल्वर सिलेक्शन हो गया उसका, जानता होगा बाई, जानता होगा बाई फेस। अच्छा इसमें बातें बन रही है, प्रेम मेरे दो, मेरे घर यहाँ पे सेंटर और मेरे घर दोनों के बीच का प्रेम है, चंदन है, रिजर्व सर से तो पैसे ले आओ काम है, या मैं पैसे देती हूँ या कि सर को दे आओ, पर हम इससे डायरेक्टली आपस में बातें नहीं कर सकते, राय किसके द्वारा कर रहे हैं बोलो, बिल्डर के द्वारा, ये मत कहो बातें नहीं कर रही तो गड़बड़ है, हम दोनों बातें कर रहे हैं, एक मीटर के द्वारा कर रहे हैं आप, पर मेरा नौकर बोल रहे हैं साहब मैं आपसे लेके मैम को दे सकता हूँ और मैम से लेके आपको नहीं दे सकता हूँ तो फायदा क्या होगा, तो डॉक्टर बोलता है साहब मैं डेटा सेट से तो ले ही सकता हूँ और डेटा सेट को दे सकता हूँ, और डेटा सेट बोलता अगर मैं तेरे को दूँ तो ये तो नहीं देगा, डेटा सेट या 3 बार देंगे, इंसर्ट अपडेट डिलीट, और एक बार जब क्वेरी लिखेंगे बोलो किसी को क्वेरी लिखेंगे, रिट्रीव करने का। हेलो यस हाँ बेटा बोल, हाँ बिल्कुल क्लास होगा 100% है, ये इसकी कहानी। अब एडाप्टर और डेटा रीडर के बीच में किसको देखा, ऑफिस है क्या, नहीं है बैठो उसके साथ, एडाप्टर और डेटा रीडर के बीच में आपका
डिसिप्लिन या आज से मेरी नहीं मैं शोर इन ऑर्डर की दो मेरे से स्टार्टिंग से डिसिप्लिन कमांड हाँ बेटा बेटा आ रहा मैं लेने क्लास एस बी वाली हाँ ठीक है ओके बेटा हाँ आप बोलो हाँ बेटा बोलो अरे बेटा विंडो ऑथेंटिकेशन इंप्लीमेंट करने के लिए कुछ नहीं करना होता है आप बेटा सिस्टम के यूजर नेम पासवर्ड जो ओएस का जो यूजर नेम पासवर्ड होता है उसमें सबसे ना बोलते विंडो ऑथेंटिकेशन यू कैन नॉट इनेबल द विंडो ऑथेंटिकेशन बिकॉज एस पी डॉट नेट सपोज बाय डिफॉल्ट विंडो ऑथेंटिकेशन उसका मतलब ये हुआ अगर आपके सिस्टम पे आपके सिस्टम पे अगर वेबसाइट चल रही है ठीक है बेटे अगर आपने सिस्टम को यूजर नेम पासवर्ड दे रखा है तो आप मान लो रात सिस्टम को अगर बंद कर देते हो सुबह तक बैठे ऑन करते हो वेबसाइट ऑन नहीं होती डार्लिंग जब तक आप यूजर नेम पासवर्ड ओएस का नहीं दोगे ठीक है दैट्स कॉल्ड विंडो ऑथेंटिकेशन बेटा उसको पता हूँ क्या बोलते हैं उसको आप जो इंप्लीमेंट करोगे ना एक मिनट एक एक मिनट फोन पे रहो बेटा उससे बोलते हैं इम्पर्सोनेशन बोलते हैं इम्पर्सोनेशन अरे ग्राहक इम्पर्सोनेशन उसमें क्या होता है आप आईएस में जाके यूजर नेम पासवर्ड दे दो ओएस का आईएस की ऑथेंटिकेशन इनेबल कर दो आईएस में जाओ आईएस में आप आईएस में जाओगे ना बेटे आईएस में एक ऑप्शन मिलेगा ऑथेंटिकेशन बेटा उसको आप इनेबल कर लोगे ना जैसे यूजर पेज को रिक्वेस्ट करेगा फर्स्ट ही हैज टू गिव द यूजर नेम एंड पासवर्ड देन ही कैन ओपन द देन ही कैन गो फॉर रिट्रीविंग द वेब पेज ठीक है अब कुछ नहीं करना तो सिंगल लाइन की प्रोग्रामिंग लिखनी है आप जाकर सिंपल आईएस पे जाओ एक कोड लिखना है आपको अब सिंपल मैं सेंटर में मैं क्लास में बेटा क्लास में हाँ श्योर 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 देखो सीखने वाला बच्चा है इस लड़का निरंतर आगे बढ़ता है अपने लाइफ इसको पता है कि 10 लोगों से मिलकर आदमी आगे बढ़ता है इसको रास्ता पता है मैं बोल तो दिया देखो ठीक है इसको इनेबल कर देगा इसको अगर मैं इनेबल कर दूंगा ना तो आप जैसे वेबसाइट को रिक्वेस्ट करोगे ना तो आपको वो आएगा यूजर नेम पासवर्ड मांगेगा वो इसका उसको बंद करेगा पढ़ाना मुश्किल हो जाएगा ठीक है तो ये कहानी थी अब एडाप्टर और डेटा रीडर के बीच में डेटा बेटी याद रखना जो तो एडाप्टर से पहले पास करेगा तो एडाप्टर ये बोलता मैं ही दूंगा और तो मुझे झगड़ा मत कर मैं ही दूंगा तेरे को दोनों की दूरियां काफी हैं बीच का सॉकेट ये तो बेटे क्या करता है डेटा एड्रेस को देता है अच्छा तुम मुझे बताओ जब तुम फिल लिखते थे तो क्या होता था अगर एक बार फिल चला तो क्या हुआ तुम इंटरव्यू ने बाली का बोला अगर फिल चला तो क्या काम की बात कर अगर एफ आई एल डबल फिल चला तो क्या चला ये तो दिक्कत है तो इधर क्यों इधर इधर क्यों देख रही है सर नलका से पानी गिर रहा है सिर्फ रोटेशन क्यों हो रहा है अगर फिल चल रहा है बेटा तो बैकग्राउंड में क्या चल रहा है मत बोलो मत बोलो इसका इंटरव्यू है वर्ल्ड की बेस्ट कंपनी में बोलेंगे विकास गुप्ता बोले जिंदगी बन जाएगी तेरी जिंदगी बन जाएगी लाइफ टाइम अचीवमेंट हो जाएगा तेरे लाइफ का उसके सामने सी एस सी आई बी एम भी कुछ नहीं है प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी है जिंदगी में ऐश करोगे इसलिए आजकल लोग चाहते हैं डेवलपमेंट में ना जाए प्रोडक्ट बेस्ड में जाए ये फायदा अंकल थे प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी मेरा सीधा प्रोडक्ट बेस्ड था कोई दिक्कत जॉब की हुई नहीं कभी प्रोडक्ट बेस्ड में क्या है ना रिसेशन कभी आता ही नहीं आपके माचिस का दुकान है कोई ऐसा टेंशन ही नहीं तो बिकना ही बिकना है नहीं अंकल जो भी कंपनी एक होती है जो कंपनी बनाती है वेबसाइट एक होती है कंपनी जो अपना बनाती है प्रोडक्ट अपना बनाती है और बेचती है
तो वो कंपनी जैसे सीमेंस का आरएनडी हो गया, तो अंकल दो जगह बच्चे ज्वाइन करते हैं, एक होते हैं डेवलपर ज्वाइन करते हैं ऐसे जैसे झनकार वगैरह, पीएम बन गए, टी प्रोजेक्ट लीड बन गए, प्रोजेक्ट मैनेजर बन गए, तो सैलरी 3-4 लाख होते महीने की, अब सर बॉस के हाथ में खटकेंगे, उस पॉइंट से फिर आप गिरना नीचे शुरू करते हैं। एक होता है अब वैसे जैसे आप ओनिडा के या मान लो एलजी के चले गए मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में, या एलजी बनती है सला कभी जॉब नहीं छूटना है, ये बड़ा गंदा फील्ड है। जो मेरा फील्ड है ना बड़ा बेकार फील्ड है आईटी इंडस्ट्रीज। शुरुआत की 35 साल तक बड़ी मस्ती है, 35 साल बन गए, प्रोजेक्ट आर्किटेक्ट बन गए, आपके महीने की सैलरी 5-10 लाख रुपए हो गए, उसके बाद आप गिरना ऐसे शुरू करते हो जैसे एकदम बच्चा को गिरता है ऐसे, कि वहां की बात कुछ नहीं। जैसे अभी सक्सेस आते हैं तो पढ़ाते हैं डिजाइन पैटर्न, आईडी दिल्ली के पास आउट है, 99 के पास आउट है, प्रोजेक्ट आर्किटेक्ट है, इनको सैलरी कटकुट के महीने की मिलती है 2 लाख समथिंग मिलती है कटकुट के सब कुछ होने के बाद। अब इनको बॉस ने बोल दिया एसएल टेक्नोलॉजी ने इस योर लास्ट पॉइंट, अब इसका अब 36 मेरे इसका है, अब इसका गिरना शुरू हो गया। संभलने के लिए कोई कॉलेज ज्वाइन कर लो, या डायरेक्टर बन जाओ, या अपना कंपनी खोल लो, या प्रोडक्ट बेस अप्लाई करो, ये गंदा फील आई था इस मेरे को जॉब छोड़ना पड़ा। इस मेरे पास सीडैक में मेरे पोस्ट के बाद कोई पोस्ट नहीं था, उसके बाद कंपनी का मालिक, अब तो मालिक तो नहीं बन सकते, उसके नीचे गिरना शुरू हुआ। एक फिल्म अब किसी भी एक्टर को देखो ना, बस यहाँ तो उड़ा, अब नीचे गिरना शुरू हो गया, और टीवी सीरियल आना शुरू हो गया। गंदा फिल्म, ये फिल्म में बहुत मुश्किल है सर्वाइव करना 34-35 के बाद। जब बंदा आईटी के टॉप लेवल क्यों ना, तो वो लोग करते क्या उस तक उस पॉइंट पर पहुँचते उनके इतने कॉन्टैक्ट बन जाते हैं, इतने कॉन्टैक्ट, पैसे की दिक्कत होती नहीं है, इतने कॉन्टैक्ट बन जाते हैं, वो सारे लौट के आते हैं अपना कंपनी खोल लेते हैं। 35 के बाद से 60-70 तक अपना कंपनी चलाते हैं। ये इस फील्ड का ड्रॉबैक, उससे अच्छा है कि आप क्यों नहीं ज्वाइन कर लो प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी। विकास गुप्ता जो है वो प्रोडक्ट बेस्ड में, अब देखो झनकार इसमें आ गए, मेरे एज का बंदा है कितना परेशान होता है कि बॉस का आदमी खटकता है, वो इसके बाद कितना पैसा आपको देगा भाई, मतलब ही नहीं बनता। हमें किसी बच्चे को सेंटर में रखेंगे कितना पैसा, एक लिमिट तक देंगे, उसको दे नहीं सकते। ये दिक्कत है इस फील्ड का, प्रोजेक्ट आर्किटेक्ट के बाद कोई फील्ड ही नहीं, और 10-12 साल नहीं बन जाता प्रोजेक्ट आर्किटेक्ट, वो तो सिंपल है। इसलिए मोस्टली आपको मिलेंगे जो कंपनी वाले खोल के बैठे हैं, सब ने अपना कंपनी खोल के बैठ जाते हैं। तो हाँ, लास्ट पॉइंट, फील के समय बेटा क्या, फिर तो बंदर फील देखेगी तेरा हाथ सला फील से, तेरे नल का जो सड़क खुला तो बाल्टी में क्यों देख रही है पानी को गिरते हुए, यार फील हो रहा है ना, बैकग्राउंड में चल रहा है रीड, बोलो कौन चल रहा है, बोलो रीड। अगर फील हो रहा है रीड चल रहा है भाई, एक रीड एक रिकॉर्ड, दो रीड दो रिकॉर्ड, तीन रीड तीन रिकॉर्ड। तुझे अगर बेटा अपने कार में पेट्रोल लिया 10 लीटर तो बंदर फील क्या है, बोलो दे रहा है पेट्रोल, पर तेरा बता तेरा आंख क्यों है उसके ऊपर, तेरा आंख कहां पे उस वक्त, यस रीड 1 लीटर 2 लीटर 3 लीटर नहीं रखोगे ना वो मार लेगा। यहाँ पे एक बच्चा पढ़ता था पेट्रोल पंप वाले का बच्चा, क्या सर हम लोग डेली का 60-70 लीटर हम लोग को फ्री का मिल जाता है, उसके ऐसे बड़े बड़े लोग आते हैं उनको मतलब ही नहीं है, और कहाँ से पेट्रोल लो, मैंने कहा कहाँ से लो पेट्रोल का, सर एक जगह से पेट्रोल लो, उसने अपना पेट्रोल पंप का नाम नहीं बोला, उसने कहा आपको लेना तो मयूर विहार वाले ब्रांच से जाके लो, वो बंदा क्वालिफाइड है, और कहीं भी जाओ तो पूछते दो के लो। बात पैसे मारने की नहीं है बेटे, बात है जिस रास्ते पे निकले हैं, अगर मेरी गाड़ी हो जाए बंद तो मैं क्या करूं, ये पॉइंट वन से भी हम चल सकते हैं 2 किलोमीटर इसका तरीका बताओ। हाँ उससे बोलो 1000 रुपये का पेट्रोल डालना, अच्छा डाल देगा, डालने के बाद
ایک ہزار کا پیٹرول دے دیا بولا اس کی جو کیپیسٹی ہے 35 لیٹر کی ہے، یہ 37 لیٹر کیسے بن گیا؟ میں بولا بالکل مان سکتے ہیں، ہر بات کا طریقہ ہے۔ ایک بار رفیق آتا ہے نا، 3 مہینے سے تنگ کر رہا تھا اس کو، میرے ساتھ گیا، میں بات کر رہا، میں پتا نہیں خریدے لگا تھی کیا ہوا، میں اندر گیا جھگڑا کر رہے تھے، جھگڑا کیوں کر رہے تھوڑا 3 مہینے سے پریشان ہوں۔ میں کہتی پرسوں میرا کام کرتا، میرا کیمرہ چلایا سب کچھ، آگے بھی بولا بیٹری بھی دے دو، یہ بھی دے دو، یہ بھی دو، سب کچھ۔ ارے میں نے سب کچھ 1000 روپے کا، اور 2 دن گاڑی چلایا، پیٹرول ختم۔ جب آپ دوبارہ کہو گے نا پورا کر دیں، بولا میری اس کی کیپیسٹی اتنی ہے 25 لیٹر، یہ 26 لیٹر ہو جائے گا، اگر آپ پہلے فون کراؤ گے نا تو سمجھ جائے گا۔ اگر آپ نے پہلے 2000 کا کرایا، پرچی دے لو، سب کچھ لے لو، اچھا بھائی ایسے کر فل کر دیں، پھر دوبارہ ٹنکی فل کرتے ہیں، بالکل ہم بھی بھروائیں گے تو فل کرائیں گے، بالکل نہیں کرائیں گے۔ سمجھایا بیٹا؟ تو آپ جب فل کی بات اٹھے تو بکواس مت کر، فل اگر ہو رہا ہے بیٹا، فل اگر ہو رہا ہے تو ریڈ کو دے۔ مان لو بیٹے، اس لیے ریڈ ریٹرن کرتا ہے ٹرو اور فالس، اور فل ریٹرن کرتا ہے انٹیجر۔ انکل نے 4 لیٹر پیٹرول لی نا، انہوں نے 4 لیٹر پیٹرول دی، پر جو مسلم تو کھڑے ہو کے دیکھ رہے ہیں، کہاں سے باہر نکل کے دیکھو، نہیں دیکھو ہی مت، اچھا مت دیکھو، وہ تو پکڑا ہی جائے گا، وہ تو کام تو کافی جائے گا۔ وہ تو وہاں اوپر دیکھ، 1 ریڈ، 2 ریڈ، 3 ریڈ، جیسے 4 ہوا ایگزیکٹ ہو گیا۔ ہم بیٹے فل کو دیکھتے ہیں، پیچھے کیا چل رہا ہے اس کا، مطلب میٹر چل رہا ہے، مطلب کون میٹر چل رہا ہے، میٹر۔ تو فل کا میٹر کون ہے؟ ریڈ ہے۔ جیسے فل اور ریڈ کیا ہے؟ ڈائریکٹلی پروپورشنل۔ اگر 4 بار ریڈ چلی بیٹا، 4 ریکارڈ کہاں آیا؟ بولو فل سے آیا۔ اگر 4 فل چلی، 4 بار فل چل رہی ہے تو ریڈ چل رہا ہے۔ نہیں سمجھ آتا ہے تو اسکوٹر کا اسپیڈو میٹر دیکھ، اور اس کے پیچھے ہوتا تھا میگنیٹ، وہ دیکھ۔ بیٹا میگنیٹ کیا بولو؟ ریڈ ہے۔ اسپیڈو میٹر کیا بولو؟ فل ہے۔